बाकी है क्या कोई And then, where is Tyra? Come this side. In the end, the last, let's be here. Just come here, huh? I'll take you. Thank you, ma'am. Ma'am, you'll go there for a bite? Miss Tyra. I'll try to wait this picture. Hey, baad mein karo video. सर गुडिंग सर लुक सेंटर है ना सर आपके साथ मैं हमेशा डिस्ट्रैक्ट होता हूँ नो नो बिकॉज आई ऑलवेज लाइक टू सी यू सो आई कीप लुकिंग दिस वे यस सर गुडिंग सर वेल टुडे एक्चुअली आई गॉट अ वेरी यूनिक कॉल आई वाज आस्क्ड टू जज फेमिना मिस इंडिया सो दैट्स वेरी एक्साइटिंग बिकॉज आई हैव नॉट डन दिस बिफोर एंड I was wondering on what ground should I judge, but I've got the opportunity, so might as well enjoy it. I see the show on TV before, and now I'm getting an opportunity to judge it. So that's the reason I'm here. Well, for me, I think everybody who's made it to this level is a winner. But I think it's very important for the the lady who wins the competition, who's representing India. Should have compassion, should have confidence, and should obviously be beautiful. जी. जी मैं देख. Honestly, sir, जैसे मैंने आपको बताया कि मेरा पहली बार है जजिंग का, मैंने कभी लाइफ में किसी को जज नहीं किया, तो मैं prepared नहीं हूँ, but I think I'll just whatever comes to me naturally at that time, वो ही मैं पूछ लूँगा उनसे. Depends on the contestant, depends on how they are and what is intriguing about them. अभी भी काम चल रहा है सर अभी भी तैयार नहीं है फिल्म के लिए और काम करना है और बेहतर करना है बॉडी को तो अभी तो ऑन द वे ऑफ डेवलपमेंट है जी अरे सर क्यों हैक करना यार ऐसी कंट्रोवर्सी कम है हम जो भी करते हैं उसमें ट्रोल होते हैं ऊपर से हैक होने के बाद और ट्रोल होते हैं तो माइट एज वेल प्लीज़ हमारे अकाउंट्स को छोड़ दो नाउडेज इट्स अ स्केरी फीलिंग टू ट्वीट यू नो आई हैव टू रिव्यू माई ट्वीट 20-30 टाइम्स बिफोर आई पुट इट आउट सो दैट यू नो इट डजंट हर्ट एनीबडी इट डजंट गेट्स मिसअंडरस्टूड बाय एनीबडी सर फॉर मी आई एम अ ह्यूज फैन ऑफ मिस्टर धोनी आई एम अ डाई हार्ड फैन ऑफ हिम सो आई एम ऑब्वियसली एक्साइटेड बिकॉज इट्स इंडिया वर्सेज पाकिस्तान इट्स समथिंग दैट इज द बिगेस्ट स्पोर्टिंग इवेंट अकॉर्डिंग टू मी एटलीस्ट इट्स बिगेस्ट स्पोर्टिंग इवेंट आई थिंक टुमारो द कंट्री इज गोना बी ऑन स्टैंड स्टिल एवरीबडी इज गोना बी एंजॉइंग द मैच एंड आई जस्ट कांट वेट टू वॉच इट एंड आई एम जस्ट होपिंग मिस्टर धोनी गोज एंड हिट्स अ सेंचुरी जी थैंक यू सर थैंक यू सो मच जी जी सबसे यादगार मोमेंट आपको कब लगता है वेल फॉर ऑब्वियस रीजंस वन द मोस्ट देयर सो मेनी ब्यूटीफुल वुमेन हु हैव रिप्रेजेंटेड इंडिया एंड सो मेनी वुमेन हैव मेड इंडिया प्राउड आई थिंक सुष्मिता सेन ऐश्वर्या राय मैम दिया मिर्जा दे हैव बीन सो पॉपुलर एंड दे हैव रियली गॉन अहेड एंड मेड इंडिया प्राउड
But I think Sushmita ma'am and Aishwarya ma'am are the pioneers of this thing. Thank you. Take care. Thank you. Okay, thank you. Hi, how are you? आप लोग ने माशाल्लाह मतलब पूरी अपना ब्रांड बना लिया इंटरनेशनल लेवल पे एज फार एज ब्यूटी एंड डिजाइनिंग एंड इज कंसर्न. आज आपके लिए क्या मापदंड रहेंगे जब आप जज करेंगे? Do I have to answer in Hindi or English? You can I wish. I think Miss World, Miss India is actually really close to her heart because, you know, Manushi had worn our outfit. So it's really close to her heart. We worked with Miss India organization for far too long to know everything about them. And it's always a pleasure to work with them. And yeah, we are looking forward to the judging tonight. And everyone's really amazing. So it's going to be a tough competition. But what will be your criteria tonight? Tonight, what's going to be your criteria? See? I think good looks, number one. Stage presence is number two. And third is confidence. I think so confidence is key. If no matter how you carry off anything, but if you're confident, I think that's what is most important. So three things is very important. Any suggestion you would like to give to the contestants? I think really being confident, having the right attitude and being a good person, like being genuinely a good person really is a thing. So, yeah. That's it. Thank you so much. Thank you. Thank you. Why was a big smile when I said that? Nice to see you. It's always nice to see you. I understand this is not your first time as part of a judging. Yeah, this is my third year. Yeah. And what you have understood in these three times, what it means as beauty. What it means to be on the stage. I think this is the biggest platform, you know, Femina, Miss India. It's, I don't know how many years old is this. We should get this right. 56 years. So I think that itself just tells you what a big, long history that this pageant has. And that is how important it is. And I think it gives you that kind of experience and exposure. So it's very important, because especially because it has so much history attached to it. It's 56th year, you know, so yeah, it's a long time. You have always been admired for your charm and your beauty. Thank you. What is your criteria while judging and in general for the beauty?
I was just talking about that. I think the most important thing is confidence, you know. I mean, yahan tak agar ye ladkiyan aayi hain, they obviously are all very good. They look great and they, you know, look fantastic. Everything is perfect. But I think beyond that is confidence. Sabse zyada jo ek attractive cheez hoti hai, I think, is your self-confidence. And that is what really makes you stand apart, you know. Not even overconfidence, but I just mean like this whole sense of who you are and you're sure of yourself. So if I was to look for something, I think that's what I'm looking for. 56 years, aur saath mein aapke bhi 15 saal, aapke jo Yes. Maybe badi I think the key is ki kabhi bhi aap puri tarah satisfied nahi hona chahiye. Content hona chahiye, but satisfied nahi hona chahiye. Slight difference. So I think I'm content in the sense ki jitna mila hai, bahut mila hai. Aur jitna thoda kaam kiya hai, uske hisab se mujhe jitna, I think, acknowledgement mila hai, jitna industry ne, audiences ne chaha hai, wo bahut hai mere liye. But I definitely want to do more. And inshallah, I should probably get another 15 years. So let's see, but it's been good. You are like the most dramatic man I know. But thank you. You always put a smile on everyone's face. Yeah. Very important match. Ji, ji. In I know, well, India-Pakistan match, I think hamesha se has been a historically exciting match always, you know. So of course I'm looking forward, or ye World Cup especially, I think itna, there is so much of noise around it. So, and it's of course, it's England, you know, it's the, I think it's the, what's it called? Like the land of where it came from, you know, it all started. So it's kind of interesting. It's come back to London, I mean England. Yeah. I think Dhoni would be my favorite. Virat, of course, is very exciting and aggressive, and he's got this whole, you know, the young blood. But I think Dhoni just has this amazing grace about him. Ek confidence, ek grace hai, ek sense of, you know, I mean, this composure about him, which is nice to see in a sportsman. Well, I don't know. Mujhe Sakshi ne ek bari kaha tha. So I met Sakshi and Dhoni at the airport. So she told me. So I don't know, I guess. But wo meri, I am his fan. Yeah. Achha ho gaya. Thank you. Soon. Good evening, Vanessa. Yes. Good evening, everyone. And, we have to congratulate you for winning the crown last year. Yes. And we understand.
time that you're the first person from Mexico to win this crown? Yes, I'm the first Mexican to ever win the crown. This has been such an honor, and I'm very happy to be here in India showing off this beautiful crown. Happy, you're giving us a place now. Yes. What do you have been going through in these days? Well, we landed very late the first day, but the first thing I got was butter chicken. That was the first thing, off the plane to the hotel, and then delicious food. Next morning, I opened my window and I see the sea, and I didn't realize that we were next to the ocean. So that was quite a surprise. I love the people, they have been so nice, and the sounds of the city, those are very lovely as well. So I'm happy. Now, as you judge the Miss India finale tonight, what will be the criteria from your side which you will keep in mind? You yourself has been a contestant. Yes. So you must be understanding what the contestants might be going through. Yeah, so I think we have to be very benevolent to the participants, because I've been there and I know that you're very nervous. It's your night to shine and it's all or nothing. So if they kind of trip or something, those things doesn't really matter. It matters the way they answer the question. It matters the way they portray themselves and how much passion they bring to the table. That's what I want to see. I want to see them shine their smiles and just be very confident about themselves. Any piece of advice, suggestions would you like to extend to them? Well, I just want to remind them that we are here because we serve a bigger purpose. We're not here to wear the crown. The crown is the symbol of the mission we carry. So just be very passionate about your Beauty with a Purpose projects and be real. That has to be your motivation. The people has to be your motivation. Otherwise, it makes no sense to be here. What is the impression you carry of India as a country? I get an impression that you're very compassionate. And I know this because all your contestants are super strong in the world stage. When you go to Miss World, there are the girls to watch out. They are very compassionate, they have very good projects, they all dance, they all smile, they're beautiful. So you're talented people, but you're more compassionate. I like that. Would you like to explore the opportunities in India as far as your work after the crown proceeds to the next Miss World? Yeah, of course. I would love to come to India and give all that I have to give, all my knowledge or working, I don't know, they were asking me if I could go to Bollywood, but someone would have to teach me how to dance and Hindi probably, that will be helpful. Probably in these days, could you learn some words of Hindi or probably would you like to? Okay, so far the names are the hardest thing for me. Like I had such a hard time with even Mr. World, Rohil Khandelwal. That was so hard, it took me like 10 times to pronounce it right. But the only word I know how to say is Namaste. Thank you so very much. Thank you very much, you were lovely. Wonderful to stay in India. Thank you very much, bye bye guys. The other way. क्या बात है कैसे फोटो खींचा यहाँ पे कैसे हो आप गुड इवनिंग डांस को तो आप जज करते ही हैं जी मैं फ्रैंकली स्पीकिंग मैं मुझे नहीं पता मैं क्या करने वाला हूँ अंदर बट इतना है कि बट इतना है कि जस्ट आई एम वेरी एक्साइटेड कि मैं यहाँ पे जज पैनल में बैठा हूँ और मुझे जज करने के लिए कहा गया है बट मेरे ख्याल से डांस को जज करना आसान है बट ये थोड़ा मुश्किल होगा इससे पहले भी आप जुड़े थे नहीं ये पहली बार मैं कर रहा हूँ तो थोड़ा सा नर्वस भी किसी को जरूरत पड़ेगी तो मैं जरूर करा दूंगा बिल्कुल क्या प्रश्न रहेंगे आपके मतलब अगर ऐसे जो कुछ अंदाजा
एक्चुअली अंदाज़ा नहीं है बट कुछ तो होंगे इंटरेस्टिंग ही होगा जो भी होगा वो वहीं पे निकलेगा जो भी निकलेगा कुछ सजेशन करना चाहेंगे आप इन युवतियों को देखिए इनको मैं सजेस्ट नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मेरे लिए सारी जितनी भी ऑल वुमेन आर ब्यूटीफुल सो मुझे नहीं पता है कि मैं कैसे क्या उनको कुछ टिप देना चाहूँगा मैं नहीं दे सकता हूँ ऐसा बस मैं यहाँ पे आया हूँ बहुत एक्साइटेड हूँ आई एम गोना वॉच इट आई एम गोना एंजॉय इट एवरी मोमेंट ऑफ फिल्म के तीन स्केड्यूल ख़त्म हो गए हैं लास्ट स्केड्यूल बचा है अभी ख़त्म हो जाएगी वो भी और 24 जनवरी 2020 इज़ द रिलीज डेट जी ये स्ट्रीट डांसर 3D है तो इंटरेस्टिंग तो होगा ही और बहुत बड़ी कास्ट भी है मेरे पास तो इस बार पहली दो डांस फिल्म देख चुके हैं आप लोग तो अब तीसरा बनाएंगे तो उसको और बड़े लेवल पे लेके जाना तो मैंने कोशिश की है अपनी तरफ से सब कुछ करने की तो अब देखते हैं क्या होता है जी वो प्रभु देवा हैं उनका नाम ही प्रभु भी हैं देवा भी हैं तो उनका नाम ही इतना काफ़ी है यस एक गाना किया है हम लोगों ने और मुकाबला को रिक्रिएट किया है और उसका एक टेक उन्होंने किया है जो बहुत ही लंबा टेक है और वन टेक में दे दिया था उन्होंने तो अमेजिंग जी इंडिया के सारे प्लेयर्स मेरे फेवरेट हैं इंडिया मेरा फेवरेट है और पूरी तरीके से और पूरे दिलो जान से हम इंडिया को ही चेयर करेंगे और 100% इंडिया ही जीतने वाली है सो मज़ा तो आने वाला है और बिल्कुल फॉलो करता हूँ मैं क्रिकेट मज़ा है थैंक यू आदाब कैसे हैं आप बिल्कुल आप एप्ट हैं मतलब इस कंटेस्ट को जज करने के लिए इंटरनेशनल सेलिब्रिटी हैं आप और भारतीय सुंदरता को अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे ले जाने के लिए लेकिन आप जो परफॉर्मेंस अब वो तो मुझे पता नहीं मुझे बहुत ही प्यारा सा एक निमंत्रण आया कि आप आइए यहाँ पे और यू नो यहाँ पे इवेंट को जज कीजिए एंड आई थिंक यू नो इंडिया का तो हमारा ट्रेडिशन रहा है बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट्स गए हैं इंटरनेशनल स्तर पे और बहुत सारे एक्लेड्स जीत के आए हमारे देश के एंड आई रियली फील कि आज भी हम ऐसी ही तीन लड़कियों को यू नो चूज़ करेंगे जो डेफिनेटली अपने पर्सनल लाइफ में तो ज़रूर बट ऑल्सो एट द इंटरनेशनल लेवल फॉर द कंट्री दिल मेक ऑल ऑफ अस रियली रियली प्राउड थैंक यू आई डोंट नो मतलब मैं तो वही हूँ शायद नजरिया बदल गया है ये मैं डिज़ाइनर का नाम भूल चुकी हूँ मैं बहुत ही मेरी मेमोरी इज़ वेरी बैड स्टाइलिस इज़ आस्था शी इज़ स्टाइल मी टुडे इट्स अ लेबनीज़ डिज़ाइनर और हमने बहुत लास्ट मिनट डिसाइड किया कि हम ये पहनेंगे आई थॉट मिस इंडिया है और हम चाहते हैं कि यू नो वी फाइंड मिस इंडिया टुडे होपफुली इंशाल्लाह फॉर द इंटायर कंट्री हु इज़ अ परफेक्ट बैलेंस ऑफ गुड लुक्स अ ग्रेट पर्सनैलिटी एंड इज़ अ स्ट्रॉन्ग वुमन नॉट अफ्रेड टू स्पीक हर माइंड सो आई थॉट मे बी दिस इज़ अ गुड आउटफिट टू वेयर फॉर टुनाइट थैंक यू
मापदंड नहीं होगा. आई थिंक सबसे ज़रूरी बात है, सब बहुत ही खूबसूरत हैं. आई थिंक हिंदुस्तानी लड़कियाँ वैसे ही बहुत सुंदर होती हैं. उनके अंदर की सुंदरता, उनका इंटेलिजेंस, उनका कॉन्फिडेंस, एंड फॉर मी व्हाट्स रियली इंपॉर्टेंट इज़ यूनिक पर्सनालिटी. आई थिंक वो बहुत ज़रूरी है कि यू नो आप सब में, उसके बावजूद कि यू नो आप सब सुंदर हैं और सब ने अच्छा, सबको बहुत हेल्प मिली है, बहुत सपोर्ट मिला है फॉर द बेस्ट स्टाइलिंग, बेस्ट हेयर एंड मेकअप, उसके बावजूद आपकी पर्सनैलिटी क्या है, आप अंदर कैसे सोचते हैं, आई थिंक वो बहुत ज़रूरी है. जी बहुत अच्छे रिव्यूज़ आए हैं एंड आई एम थैंकफुल टू एवरी वन, बिकॉज पिछले साल मैंने पूरा साल निकल गया सिर्फ आई वॉज वर्किंग ऑन लैला, और बहुत ही स्पेशल शो है, और यू नो आई थिंक कह रहे हैं सब लोग कि इतनी अच्छी अच्छी बातें बोल रहे हैं, मतलब आए तो आई गेट बूस्ट फ्लैश, बिकॉज हमने बहुत प्यार से बनाया है, बहुत मेहनत से बनाया है, एंड बहुत ब्रेव शो है, सो आई रियली आई एम लविंग ऑल द फीडबैक एंड रिएक्शंस. किनका रिएक्शन? मेरे भाई यहाँ पे है नहीं, वो लंदन में है और वहाँ पे शूटिंग कर रहे हैं, वो 83 की, तो मैं बहुत अपसेट तो नहीं हूँ, बट उनको बहुत मिस किया मैंने स्क्रीनिंग वाले दिन, और रोज़ मैं उनको, कल रिलीज़ हुआ था तो मैं कल से उनको तंग कर रही हूँ कि आप प्लीज़ जल्दी देख के मुझे बताओ कि क्या रिस्पॉन्स है, तो व्हाटएवर रिव्यूज़ आर कमिंग, तो मुझे वो मैसेज करता रहता है, और उसने अब तक देखा नहीं, वो शूटिंग कर रहा है, बट आई थिंक जैसे ही वक्त मिलेगा ही विल वॉच इट. हाय, आई स्वेयर आई एम वेरी, माय हार्ट इज इन माय माउथ, आई कांट वेट टू वॉच. कुछ नहीं ज़्यादा, थोड़ा सा वर्क ऑन जैकेट है और स्टाइल इट विद द मैट, द अदर थिंग्स आर मैट, ऐसा कुछ ज़्यादा दिमाग नहीं लगा, अच्छा दिखा मुझे कि पहनी. मैं तो देखने आऊँ कितने ज़्यादा सुंदर हो सकते हैं लोग दुनिया में. आई थिंक दिस इज़ वन इवेंट जहाँ पे देर नो बाउंड्रीज फॉर ब्यूटी एंड इट्स लिमिटलेस, सो इट्स द बेस्ट प्लेस टू बी. एक बहुत क्या क्वालिटी होनी चाहिए मिस इंडिया में, मुझे लगता है एक बहुत ही प्यारी सी ऑनेस्ट स्माइल होनी चाहिए. आई थिंक उससे सब कुछ हो जाता है, उसके आगे मुझे नहीं लगता किसी और चीज़ की ज़रूरत होती है. अच्छा हाँ, अभी तो यहाँ पे कर रहा हूँ मैं बिजॉय सर के साथ, फिल्म का नाम है तैश, अगले महीने से शूट शुरू है लंदन में. रिवेंज और रेज की कहानी है और मेरे लिए काफ़ी अलग है. हेलो, और बिजॉय सर के साथ मैं काफ़ी 2.5 साल से कोशिश हम लोग कर रहे हैं साथ में काम करने की. एक फिल्म हम लोग करने वाले थे अग्नि नक्षत्रम का, जो रीमेक था वो नहीं हो पाया, बट ये वाला इसके लिए बहुत एक्साइटेड है, लंदन में शूट है अगले महीने से. क्या हाँ, माइथोलॉजिकल इंडियन माइथोलॉजी पे बेस्ड है, जो सत्ययुग के टाइम का जो सुपर हीरो हमारे भी हैं 7 चिरंजीवी जो इमॉर्टल्स हैं, हम लोग बाहर जाते हैं पर हमारे पास भी काफ़ी स्टॉक है उसके ऊपर है. मैं बहुत इंटरेस्टेड हूँ, प्राउड फील करता हूँ कि हमारी खुद की कहानी है, हमें कहीं बाहर नहीं जाना पड़ता. ओके, इसके अलावा संडे को
इंडिया पाकिस्तान का मैच है सेंचुरी, हां आप कितना फॉलो करने वाले हैं और आपका फेवरेट प्लेयर? मेरी फेवरेट प्लेयर आई थिंक पता नहीं, मैं धोनी सर के आगे बढ़ नहीं पाता हूँ. मुझे लगता है कि उनको मैं बस फील्ड में उतरता देखता हूँ तो मुझे बहुत ठंडक महसूस होती है. आई थिंक इज़ वन ऑफ द मोस्ट बैलेंस्ड ह्यूमन बींग्स आई हैव एवर कम अक्रॉस. उनके साथ मैंने एक शूट भी किया था, छोटा सा ऐड किया था. आई जस्ट लव ऑन एंड ऑफ द फील्ड. picture of them on Bombay Times or kafi stunning lag rahe hain and I'm waiting for Katrina's performance. I heard she's performing. Miss India quality, I think beauty with brains and who can serve a purpose, that's what I think they are. And yeah, nahi main sirf dekhne aayi hu. Yeah, main sirf attend karne aayi hu. Thank you. अभी अभी बता दिया तो सरप्राइज एलिमेंट चला गया. रोमांटिक होंगे बट ऑल्सो एक्सप्लोरिंग अदर ग्रूवी नंबर्स एंड अदर जॉनर्स एज वेल. मीम्स भी बने वो देखे आप. मैंने कभी सोचा नहीं था कि यू नो गानों को इतना प्यार लोग देंगे, बट उन्हें पसंद आया, कुछ स्पेशल होगा गानों के बारे में. आई एम जस्ट वेरी ग्रेटफुल और मैं आगे भी यू नो इतनी मेहनत करके और अच्छे गाने लेके आऊँगी. मैं वैसे क्रिकेट इतना फॉलो नहीं करती, बट आई थिंक विराट कोहली इज़ एन अमेजिंग यू नो प्लेयर. और कल मैं जाऊंगी मेरी फैमिली के साथ इंडिया पाकिस्तान देखने. लास्ट अपने समय क्या बिग फैन ऑफ प्रभास और रिसेंटली उनका ट्रेलर भी आया है. मैं गई भी थी हैदराबाद, देखा नहीं आपने? हाँ वही. यू आर बिग फैन आई. या या. सो कितना एक्साइटेड हो, कैसे लगा आपको रीजन जो आई है? मुझे बहुत अच्छा लगा, वो बहुत हम्बल पर्सन है. मतलब उनको देख के ऐसा फील होता है कि बहुत इंटिमिडेटिंग फील होगा, बट वंस यू स्टार्ट टॉकिंग टू हिम इज़ अ वेरी स्वीट पर्सन. एंड वहाँ पे फिल्म सेट जैसा नहीं लगा, घर जैसा लगा. बहुत अच्छी तरीके से यू नो ट्रीट किया हमें और काफ़ी टाइम स्पेंड किया, बातें भी की. सो आई थिंक इट वॉज एन अमेजिंग एक्सपीरियंस मीटिंग देम. थैंक यू. Guys, wait.
Hi sir, how are you? नहीं सर मैं जज नहीं कर रही, आई एम अ मेंटर. मैं पिछले 3 साल से यहाँ पे मेंटर रह चुकी हूँ. सो दिस इज़ माई 3rd ईयर एंड आई एम वेरी एक्साइटेड अबाउट इट. आई थिंक हर एक लड़की की अलग अलग क्वालिटी होती है. आई थिंक उसको दबा के किसी और की तरह ना बने एंड टू शाइन इन देयर ओन स्पेस एंड इन देयर ओन मैजिक शुड बी द रियल क्वालिटी दे शुड हैव एंड जस्ट टू बी ट्रू टू देमसेल्व्स. सो मैं इन लड़कियों को पहले ऑलरेडी मिल चुकी हूँ, 30 लड़कियों को मिल चुकी हूँ. काफ़ी टाइम स्पेंड किया है. मैं खुद ईस्ट और वेस्ट जोन की मेंटर हूँ, तो जाहिर सी बात है कि उन्हें मैंने सिलेक्ट किया है. सो आई एम वेरी एक्साइटेड टू सी विच गर्ल विंस. ऑब्वियसली आई हैव अ फ्यू बायसेस एंड आई एम होपिंग इन माई फिंगर्स आर क्रॉस दैट समबडी फ्रॉम माई जोन दैट इज द ईस्ट और द वेस्ट जोन विंस टुनाइट. मुझे जितने सवाल जवाब करने थे मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ, क्योंकि जब वो सबकॉन्शियस लेवल पर आते हैं और जब वो अपनी स्टेट्स को रिप्रेजेंट करते हैं वो सिलेक्शन मैंने की है विद द टाइम्स ऑफ इंडिया. सो या आई मीन गेटिंग टू नो देम बेटर, अंडरस्टैंडिंग व्हाट द गर्ल्स स्टैंड फॉर, मेकिंग श्योर दैट दे रिप्रेजेंट देयर स्टेट्स, वो ऑलरेडी हो चुका है. जी नहीं, हाल ही में मैं रोडीज़ के लिए शूट करके आई हूँ. उसके बाद मेरा एक और शो है जिसका नाम है BFFs विद वोग, उसे अभी मैंने ख़त्म किया है एंड दैट्स इट फॉर नाउ. जी यू नो आई यूज़ टू बी अ वेरी बिग फॉलोअर ऑफ क्रिकेट इवन अर्लियर बिकॉज आई एम ग्रोन अप इन अ हाउस विद माई फादर एंड माई ब्रदर वॉचिंग क्रिकेट एंड नाउ आई एम मैरिड इन टू अ फैमिली दैट इज़ अ क्रिकेट फैमिली. तो इस मैच की ऑलमोस्ट 4 साल से हमारे घर में बात चल रही है. तो यू कैन इमेजिन द लेवल ऑफ एक्साइटमेंट. बस अब बारिश ना आए. यस सर, आप बस कर दीजिए बस. जी आई एम सॉरी, आई एम नॉट अवेयर ऑफ दिस, बट जी हाँ बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ होती है कि यू नो लोग बोलते हैं कि हैक हो जाता है, ट्विटर हैक हो जाता है, इंस्टाग्राम का, आई मीन दिस इज सोशल मीडिया इज डिजिटल वर्ल्ड दैट वी आर लिविंग इन. तो ये बात आपने मुझे बताई, सो थैंक यू वेरी मच. जाहिर सी बात है कि मैं ट्विटर आजकल ज़्यादा चेक नहीं करती फॉर ऑब्वियस रीजंस, बट आई होप ये मेरे साथ ना हो. थैंक यू सर, ग्रेट इंटरव्यू. 360, 180, 210. I got your back, buddy. I got your back. Yeah.
सामने हेलो सो आप तो मिस वर्ल्ड एवरीथिंग है आप मुझे जरा बताइए वेल एक कोई फिक्स क्राइटेरिया नहीं है मिस इंडिया होने के लिए बट आई थिंक सबसे ज़्यादा जो बिगेस्ट क्वालिटी है वो है सेल्फ बिलीफ क्योंकि आप एक पूरे देश को रिप्रेजेंट करते हो वहाँ पे सो द गर्ल हु एक्चुअली बिलीव्स दैट शी कैन डू इट डिजर्व्स टू विन इट मैं जज रह चुकी हूँ पिछले साल और कंटेस्टेंट भी रह चुकी हूँ थैंकफुली अब की बार मैं थोड़ा रिलैक्स मोड में आई हूँ आई विल को होस्टिंग अ सेगमेंट सो आई थिंक मैं डेफिनेटली गर्ल्स को स्पॉट में पुट नहीं करूँगी सो नो क्वेश्चंस फॉर देम और मैं हमेशा की तरह यही जवाब दूंगी जिस दिन मैंने कुछ पक्का साइन किया और मैंने अपना मन बना लिया है उस दिन मैं खुद ही आप लोगों को बताऊंगी सो एवरीवन विल ऑटोमेटिकली मेरा फेवरेट प्लेयर डेफिनेटली विराट कोहली एंड कल इंडिया पाकिस्तान का मैच और फादर्स डे भी है तो मैं पापा के साथ वो मैच डेफिनेटली देखूंगी होपफुली बारिश कुछ गड़बड़ ना करे बट वेटिंग फॉर दैट मैच टुमारो फादर्स डे की विश आई थिंक अ वेरी हैप्पी फादर्स डे टू माई सुपर हीरो मेरे पापा मेरे लिए बहुत स्पेशल है और हमेशा से उन्होंने मुझे बोला है कि द स्काई इज़ द लिमिट एंड आई थिंक ऑल फादर्स आर वेरी स्पेशल दे लाइक दी सोल्जर्स प्रोटेक्टिंग द डॉटर्स सो वेरी हैप्पी फादर्स डे टू थैंक यू सो मच अरे भाई massive success is an honor for any artist and I'm just really lucky and happy that I was a part of this project so yeah so yeah Sunil Grover is my husband in the movie and it was really nice to shoot with him he's a sweet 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 man very talented very funny and I had a great experience shooting with him and Salman sir yeah. So I'm performing tonight, which is really, really cool. I'm amongst some great performers like Katrina Kaif and Vicky Kaushal and Moni Roy, so it's an honor and I'm very excited. Thank you. Let's go.
आई थिंक चारों जोन्स बहुत भारी हैं. ईस्ट और वेस्ट इंडिया इज़ द बेस्ट है कि नहीं. बट आई थिंक मेरे लिए ये एक लाइफ का एक फुल सर्कल बन गया है. फ्रॉम बीइंग अ मिस इंडिया विनर, फ्रॉम विनिंग एन इंटरनेशनल पैजेंट, टू मेंटरिंग दीज अमेजिंग गर्ल्स, स्टेट विनर्स फ्रॉम डिफरेंट स्टेट्स. उनके साथ जब मेरी पहली मुलाकात हुई इंटरव्यू के दौरान, इवन बिफोर दे वर सेलेक्टेड फॉर द स्टेट लेवल कॉन्टेस्ट एंड दे वेंट ऑन टू विन दोस, what really made us choose these girls, these particular girls, was their individuality. और मैंने नोट देखा है कि पिछले दो तीन महीनों में जिस तरह से वो अपनी सेल्फ अश्योर्डनेस को, अपनी पर्सनैलिटी को और भी संवार चुकी हैं, वो आज रात को हमें देखने को मिलेगा. Be yourself. I've always told them to just be themselves, because there is nothing more attractive and beautiful than a woman who knows herself and who is just herself. Okay, and then agar last question. अभी विकी कौशल ने एंट्री मारी थी स्टेज पर बैक स्टेज से और काफ़ी धूम मचा चुके हैं वो. It's going to be a power pack night with amazing performances. We have some wonderful judges. I'm really looking forward to being here. मैं क्रिकेट को बहुत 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 पसंद करती हूँ और इंडिया पाकिस्तान का मैच मैं ज़रूर देखूँगी और मुझे यकीन है कि क्रिकेट की ही जीत होगी. काफिर के रिस्पॉन्स को देखकर और सुनकर मुझे खुद को समझ में नहीं आ रहा है कि किस तरह रिएक्ट करूँ. आई एम जस्ट वेरी ओवरवेल्म्ड बाय द लव. रिव्यूज़ आने लगी हैं और सब 5 stars दे रहे हैं, 4 stars दे रहे हैं. एक आर्टिस्ट के लिए मैंने एक्चुअली रिलीज़ होने से पहले ही आप सबसे यही कहा था कि जिस शिद्दत से, जिस प्यार से और जिस तरह की ये कहानी है, ये हम सबसे ऊँची है और अगर वो लोगों के दिलों तक पहुंच रही है तो वो बहुत बड़ी बात है. एंड आई एम वेरी ग्रेटफुल फॉर इट. थैंक यू. हैव अ गुड इवनिंग. फिनिश वॉइसेस. Wait. I don't know.
Thank you. I just get them. Left. Just couple.